सो हाय गाइज, सब्सक्राइब करो जिलानी शेख्स चैनल को। सब्सक्राइब होने के बाद ये बेल आइकन को प्रेस कीजिए एंड मेरे लेटेस्ट वीडियो पाइए सभी से पहले। अस्सलाम वालेकुम गाइस। जैसे कि आप लोग ने मेरा पिछला जो वीडियो आप लोग ने देखा था व्लॉग मेरा वो मोर के ऊपर था। तो जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था उसके अंदर यहाँ पीछे मस्जिद के पीछे यहाँ पे बहुत सारे फार्म हाउस है मुर्गी के। तो आपको मैं उसके अंदर ले चलता हूँ। वहाँ पे आपको जैसे कि यहाँ पे जो फार्म हाउस है वहाँ पे एक अंडा 4 रुपये में मिल जाता है। और ये लोग मुर्गी जो है यहाँ पे जो चूजा मिलता है उनको वो चूजा लोग लेके आते हैं 35 रुपये में। उसको 4 महीने तक खिला पिला के उसके बाद उनको वो बड़ा करते हैं और ऊपर से बड़ा करने के बाद उसमें अंडा विंडा जो है वो देने लायक बन जाती है। तो इधर ही बैक साइड इधर ही पीछे पे है यहाँ पे मुर्गी का फार्म हाउस। जैसे कि राजस्थान में यहाँ पे काफ़ी सारे फार्म हाउस है। जैसे कि मैंने अभी बातचीत किया हूँ भाई से, तो जाके अभी वो फार्म हाउस पे जाऊँगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक मेरे चैनल को आप लोग ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। बाजू में एक बेल आइकन आएगा उसको दबाइए, तो जब भी मैं कभी नया वीडियो डालूंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक भी कर देना, ठीक है। चलो चलते हैं आगे, देखते हैं वीडियो। सो गाइस, आप लोग देख सकते हो ये पूरा का पूरा फार्म हाउस है मुर्गी का। राजस्थान में ये बबैचा करके गाँव में है, वहाँ पे ये पूरा फार्म हाउस है पूरा मुर्गी का। सो आप लोग देख सकते हो ये लोग का दाना है और यहाँ से उनको ये पानी आता है। यहाँ से लोग पानी पीने के लिए आते हैं और इसमें लोग अंडे देते हैं। ये लोगों को चूजा मिलता है 35 रुपये में। जब ये 4 महीने के बाद ये जब बड़ा होता है तो ये अंडा देने के लिए बन जाती है मुर्गी। मैं आपको दिखाऊंगा अंडा, पर आप लोग देख लो ये फार्म हाउस मुर्गी का। पूरा मुर्गी के ऊपर फार्म हाउस, यहाँ पे 3 फार्म हाउस है। उसमें से आपको मैंने बोला था कि यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा मुर्गी अंडा देती है। ये देखो आप लोग देख सकते हो ये अंडा है, ये अंडा है, ये मुर्गी ने दिया अंडा। आप लोग देख सकते हो कि जब ये अंडा देती है वहां से तो लुढ़कता यहाँ पे आके गिर जाता है ये अंडा। ये आपको ये 35 रुपये का इन लोगों को मिलता है ये चूजा। ये 4 महीने के बाद शायद से फिर ये अंडे देने के लायक होते हैं ये मुर्गी। आप लोग देख सकते हो। आप लोग देख सकते हो, बहुत अच्छा लगा मुझे। डरते हैं लोग बहुत ज्यादा। इंशाल्लाह अंडे भी इनके बहुत काफी बड़े बड़े अंडे हैं। आप लोग देख सकते हो अंडा बहुत काफी बड़ा बड़ा है, जैसे कि मिलते हैं। बहुत मस्त है ये फार्म हाउस। बहुत इसमें 3 ट्रे बनाया है, एक ये बनाया है, एक यहाँ पे बनाया है, एक उधर बनाया है। तो 3 है, 3 में कम से कम बहुत सारी मुर्गी है। ये देखो ये अब भी अंडा दिया है, अब भी अंडा दिया, एकदम गर्म अंडा है। अब भी इसने अंडा दिया है ये मुर्गी ने। लोग देख सकते हो ये कतार, कितनी लंबी कतार है। इसमें पूरी मुर्गी अंडा देती है। देखो आप लोग देख सकते हो, ये देखो। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। ये इनके लिए पीने के लिए पानी है, जैसा आपको मैं पहले बताया था। ऐसे करे तो ये पानी गिरता है और ये लोग के लिए दाने की खाने के लिए दाने ये तो देख सकते हो। इसमें लोग कौन सी खाद डालते हैं मालूम नहीं है, पर ये इससे अच्छे सारा अंडा देते हैं। इसमें रोज सुबह सुबह से ये पूरा भर जाते हैं। तो देख सकते हो कैसे खा रहे हैं ये अंडे, बहुत मस्त लगता है ये। यहाँ पे 3 है, ये तो ये फर्स्ट वाला है, एक सेकेंड वाला पे बन रहा है, एक तीसरा वाला एक आगे है। आप लोग देख सकते हो 3 है यहाँ पे। माशाल्लाह अभी भी लोग अंडे दे रहे हैं। ये देखो, ये तो बहुत काफी बड़ा अंडा है ना। बहुत बड़ा अंडा है, तो आप लोग देख सकते हो। ये तो काफी बहुत बड़ा अंडा है ये। इसमें कभी कभी अंडा फूट भी आता है।
वो छोटा अंडा होता ना, छोटा अंडा ना, तो आप लोग देख सकते हो। बहुत मस्त लग रहा है माशाल्लाह देखने के लिए। अंडा वाला अंडा और ये बाद में अंडा ऐसा पैक हो जाता है, आप लोग देख सकते हो। एक एक अंडा ऐसा पूरा पैक हो जाता है ऊपर ट्रे में और मार्केट में जाता है। और एक अंडा यहाँ पे लोग भेजते हैं फार्म हाउस से 4 रुपये में। ये अंडा जो है 4 रुपये में ऐसे लोग भेजते हैं और 4 रुपये में वहाँ पे मार्केट में जाके 5-6 रुपये में ये अंडा बिकता है। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी सारा अंडा भर चुके हैं इधर पे, तो सोच सकते हो कितने सारे अंडे। यहाँ पे ऐसे एक मुर्गी की डेड हो चुकी है माशाल्लाह। ये जो ट्रे है आप लोग देख सकते हो, यहाँ भी अंडा है। कोई अंडा छोटा, कोई अंडा बहुत बड़ा, ऐसा अंडा यहाँ पे लोग देख सकते हो। बहुत मस्त लगता है ये। देखो अंडा, ये देखो बहुत अच्छा है माशाल्लाह। यहाँ पे मुर्गी फार्म हाउस एक तो यहाँ पे बन रहा है, दूसरा तीसरा एक तो उधर है, ये वो वाला है, ये सबसे वाला पहला वाला है। ये उसमें भी सेम ही है, मतलब दिखाने में कुछ नहीं है, सब सेम है माशाल्लाह। अच्छा लगता है। ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ ये मुर्गी फार्म हाउस। मुंबई में मैंने कभी देखा नहीं है। राजस्थान में यहाँ पे बहुत सारे फार्म हाउस है, हर गांव में एक एक फार्म हाउस है। यहाँ पे मुझे अच्छा यहाँ पे मिल गया वीडियो बनाने के लिए। भाई ने बोला कि आप बना सकते हो, तो मैंने बना दिया। तो देख सकते हो डर रही है पूरा, मतलब ये मेरी आवाज़ ऐसे आपको आ भी नहीं सकती। यहाँ पे बहुत सारी आवाज़ मेरा जो है, यहाँ पे आवाज़ मेरी थोड़ा दब रही रहेगी क्योंकि यहाँ पे आवाज़ बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ एक चमत्कार, इतना छोटा अंडा, कबूतर के अंडा जैसा है ये, बहुत छोटा अंडा है, आप लोग देख सकते हो। मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ, कोई मुर्गी फोड़े ना। यहाँ पे देखो गिलेरी है, गिलेरी जो भाग रही है। यहाँ पे वो भी दावत खाने आई है। मैं थोड़ा एक ले लेता हूँ यार, बहुत मस्त है यार। ऐसा लगता है कि इधर ही जाओ, मस्त लग रहा है। मतलब थोड़ा इधर पे भाई से यहाँ पे तो मुलाकात किया, थोड़ा पूछा तो भाई ने बोला कि ठीक है, सोचो कि अपना घर है। पूरा फार्म हाउस है मस्त में। ये गैलरी भाग रही है, पकड़। ये लोग देख सकते हो। काफी मस्त है ये, बहुत अच्छा लग रहा है यार। मतलब घूमने में अच्छा मजा आ रहा है।
अरे बाप रे बाप रे, बहुत काफी बड़ा अंडा दिया ये पे। ये आप लोग देख सकते हो, बहुत बड़ा अंडा है। कौन सी मुर्गी ने दिया मालूम नहीं है, पर बहुत सारी मुर्गी, बहुत बड़ा अंडा है ये तो। अपने मुंबई में तो ऐसे बहुत छोटे मिलते हैं, इससे डबल है तो 2 अंडे का 1 अंडा ये लोग देख सकते हो। काफी बड़ा अंडा है, रख दिया मैंने इसको। ये देखो, ये तो बहुत छोटा है, ये बहुत छोटा अंडा है। ये भी थोड़ा काफी बड़ा अंडा है। डर रही मुर्गी। सब शांत। आवाज सबकी बंद।